पहले ये 2 करोड़ रुपए से बोली शुरू हो गया और 8 करोड़ 29,40,000 तक पहुँचे। टोटल कितने मोटरसाइकिल? 5,635 मोटरसाइकिल। 5,635 मोटरसाइकिल। अभी तक क्या लगता है कितने मोटरसाइकिल सेल कर चुके हैं? अभी तक तो मेरे ख्याल से 10% मोटरसाइकिल निकल गया। ये हमारे साथ तकरीबन 75 बंदे काम कर रहे हैं और मेरे ख्याल से 70 लाख रुपए इसके ऊपर खर्च आ जाएंगे। शाकर भाई, ये आपने तो चीज़ उठा ली है, क्या लगता है कितने तक मिल जाएगी? ये मैंने भी चेक करवाया जी, ये दे रहे हैं 1580 रुपये का। उस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये चीज़ बहुत बारे में मिल रही है, हमें रिजनेबल है ये सारी चीज़ें। बाहर तो जो जिंग में जापानी लेने आए हैं वो तकरीबन 2000 के करीब। तो यहाँ पे क्या लगता है अंदाज़ा कितने सस्ता मिल जाएगा? 400 किलो के हिसाब से तकरीबन उसका वजन आधा किलो से भी बहुत कम है। चीज़ें तो काफ़ी हैं जी, लेकिन कुछ के रेट इन्होंने बताए हुए 400 हैं, लेकिन लेते ऊपर है। ओरिजिनल नंबर प्लेट हैं जो कि लोग यहाँ से अगर लेकर जाएंगे तो जो पहले ही क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में यहाँ पर थाने में बंद हुई थी, यही नंबर प्लेट आवेज़ा करके जो है दोबारा से कोई क्रिमिनल एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हक न्यूज़ के साथ मैं हूं तौसीफ अली सवाती। नाज़रीन, आप यकीनन ये सोच रहे होंगे कि आज मैं एक कौन सी जगह पे खड़ा हूं। यहाँ पर बैकग्राउंड में बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर मौजूद हैं। नाज़रीन, आज मैं मोटरसाइकिलों के उस कब्रिस्तान में मौजूद हूँ जहाँ पर उनकी अलग अलग पार्ट्स जो हैं आपको मुनासिब कीमत में यहाँ पर दस्तयाब है। मैं तमाम यहाँ पर लोगों से चल के भी जानता हूँ कि लोगों को यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें मिली है, किस प्राइस में मिली है। यहाँ पर जो मेन चीज़ ये बताई जा रही है कि उनको 400 रुपये किलो जो है वो ईज़िली हर चीज़ जो है यहाँ पर अवेलेबल है, जिसमें टायर्स आप ले सकते हैं, रिम आप ले सकते हैं, उसके अलावा जो दीगर चीज़ें हैं वो भी आप यहाँ से आसानी से ख़रीद सकते हैं। तो चलिए लोगों से चल के जानते हैं कि उन्होंने यहाँ पर क्या क्या चीज़ें ख़रीदी हैं और क्या क्या चीज़ें जो है उनको मुनासिब यहाँ से मिली हैं। आ जाए। क्या नाम है आपका? मेरा ताहिर मुगल। अच्छा ताहिर साहब, मुझे ये बताइएगा, आपने भी एक चीज़ उठाई हुई है यहाँ पर, तो कितना आपको लगता है कितना एक वज़न होगा? ये तकरीबन 3 से 4 किलो होगा इसका वज़न, लेकिन मुझे सिर्फ शौक चाहिए। तो बात करता हूँ, अगर शौक खोल के दे देते तो फिर तो मुझे फ़ायदे में है ये सारा। क्योंकि बाहर से मैंने चोर बाज़ार से ही पता किया था, अतवार बाज़ार से, तो वो मुझे देर से 1600 रुपये के 2 शौक सेकेंड हैंड। अगर ये 500, 600 के आते तो ये मुझे बारे में है। मतलब यहाँ पर आपको लगता है, क्योंकि जैसे कि उन्होंने बताया है कि हर चीज़ जो है वो 400 रुपये किलो आप लेकर जा सकते हैं, तो उम्मीद है कि आपको यहाँ पर चीज़ जो है सस्ती मिले, क्योंकि इसके साथ जो है हरन भी है, शाखें भी हैं और मोटर गार्ड भी है। तो आई थिंक कि यही 1200 के नज़दीक बनेगा। तो देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका? उमर फारूक। अच्छा उमर भाई, मुझे बताइएगा, आप भी यहाँ पर आए हैं, कुछ चीज़ खरीदी या नहीं खरीदी? नहीं खरीदी। नहीं खरीदी अभी तक? नहीं। क्या लगता है क्या खरीदने आए थे वैसे? मैं तो मोटरसाइकिल खरीदूंगा, लेकिन वो कहते हैं कि ये पूरा मोटरसाइकिल तो नहीं दे सकते? देते हैं, लेकिन वो फिर काम में नहीं आएगी, हमने फिर नहीं लिया। नहीं, वजह ये है ना कि वो हो पहले ही वो किसी क्रिमिनल एक्टिविटी में थाने में बंद हुई है, उसके इंजन उतार देंगे, चेसिस नंबर उतार देंगे, तो फिर किसी काम का नहीं रहेगा ना, काम का नहीं रहा, इसलिए मैंने छोड़ दिया। आपके पास बाइक नहीं है? नहीं। चलें, ये तो यहाँ पर ये है कि जिसके पास बाइक हो तो उसको इजीली पार्ट्स यहाँ पे मिल सकते हैं। हाँ, मेरे पास बाइक भी नहीं है। चलें जी, ठीक हो गया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? यासीन। अच्छा यासीन, बताओ क्या खरीदने आए हो यहाँ पे? हम तो पिछले शाख और क्लच होजिंग होती है वो खरीदने आए हैं, दोस्त को ज़रा ज़रूरत थी। अच्छा, क्या लगता है बाहर क्या प्राइस है? बाहर तो जो जिंग में जापानी लेने आए हैं वो तकरीबन 2000 के करीब। तो यहाँ पे क्या लगता है अंदाज़ा कितने सस्ता मिल जाएगा? 400 किलो के हिसाब से तकरीबन उसका वज़न होगा आधा किलो से भी बहुत कम है, तकरीबन 2। तो कुछ लोग शिकायत भी करते हैं कि भाई कुछ चीज़ें जो जैसे कार्बोरेटर है तो वो तोल के नहीं दे रहे, या दीगर चीज़ें वो तोल के नहीं दे रहे। मुझे इस चीज़ का इस चीज़ का इल्म नहीं है। अब मैं तो फर्स्ट टाइम अभी आया हूँ, अभी मुझे पता लग जाएगा। मैं बता दूँ ना, मैंने टायर लिया, वो नया टायर 2200 का मिलता है ना, तो मुझे यहाँ 800 का मिला। मतलब ये थोड़ा मतलब सस्ता है, लाजमी काफ़ी फ़र्क है, आधा फ़र्क है रेट में। अगर तोल के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी पार्ट्स जो है मुनासिब मिल जाते हैं। जैसे कि अभी अगर हम उसकी टैंकी या टापे की बात करें तो वो वज़नी है, वो मतलब महंगे मिलते हैं, लेकिन उसकी बनिस्बत अगर हम दीगर पार्ट्स की बात करें तो हमें सस्ते मिल जाते हैं। इंजन आप जौन सा होते हैं ना, इंजन की गरारियाँ, क्लच बक्सा, ये चीज़ें बहुत महंगी होती है, तो इंजन तोल में जौन सा वो बड़ा सस्ता पड़ जाता है। उसकी गरारियाँ किस तरह दे रहे हैं इंजन मेरा ख्याल है साबित तो अभी 2 बंदे लेके के 10-10 हज़ार का मैंने देखा था। हाँ, साबित इंजन इस तरह है भी नए इंजन है।
हाँ, ये पुराने भी हैं, नए भी हैं। जैसे इंजन भी है ना, जो उनसे खुले हुए नहीं है, मैंने देखे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? जी अजमत जी। अच्छा अजमत भाई, मुझे बताएं, यहाँ पर आए हैं, आपकी मर्जी की चीज़ आपको मिली है अभी तक कि नहीं मिली? जी बस कुछ मिल रही है, कुछ नहीं मिल रही। क्या लेने क्या आए हैं आप? जी हम ये चैन गिरारी है और चिमटा है, इस तरह की चीज़ें लेने। चिमटा लेने आए हैं, तो क्या बता रहे हैं, किस तरह किलो दे रहे हैं? ये 400 रुपये किलो दे रहे हैं। 400 रुपये किलो दे रहे हैं, मुनासिब है? जी ठीक है, ठीक है। नए से अगर देखा जाए तो वो काफ़ी महंगा पड़ता है, तो ये ठीक है। ठीक है, उससे बेहतर है ये। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? शाकिर अली। अच्छा शाकिर भाई, ये आपने तो चीज़ उठा ली है, क्या लगता है कितने तक मिल जाएगी? ये मैंने अभी चेक करवाया जी, ये दे रहे हैं 1580 रुपये का। 1580 रुपये? 1500 रुपये। मैं यही कह रहा हूँ ना, ये जी चीज़ जब उतरेगी ना तो काफ़ी फ़र्क आ जाएगा जो है ना। ये तो मतलब 1000 रुपये तक आ जाएगा। हाँ, तकरीबन 1000 तक नहीं, 1200 तक आ जाएगा जो है ना। अब बाहर मैंने पता किया, ये 1300 रुपये का दे रहे हैं नया जो है ना। अच्छा नया 1300? तो मैं यही कह रहा हूँ कि फ़र्ज़ करें बाहर से 1300 रुपये का मिल रहा है नया, तो फिर पुराना लेने का फ़ायदा तो नहीं है इस चीज़ का ना। लेकिन एक चीज़ है ना, ये कि जेन्युइन है जो है ना, जेन्युइन चीज़ जो है थोड़ी मजबूत होती है बनिस्बत नहीं की जो दोबारा। ये चीज़ है जो है ना, ये है कि बंदा ले ले तो फ़ायदा ही है, नुकसान नहीं है मसलन इस चीज़। सागर भाई मुझे ये बताएं मतलब की चीज़ आपको मिली या नहीं मिली? जी फिलहाल तो हम इंजन देखने आए हैं, हेड देखने आए हैं। अगर हेड मिल गया तो कहीं ले जाएंगे। मतलब हेड लेने आए हैं, तो क्या बता रहे हैं, हेड आपको वजन के हिसाब से देंगे या पीस के हिसाब से देंगे? कह तो रहे हैं कि वजन के हिसाब से ही होगा। किस तरह बता रहे हैं, किस तरह किलो देंगे? हेड की जो कीमत है ये 600 रुपये किलो है। अच्छा मुझे एक बात बताएं, यहाँ पर नंबर प्लेटें भी जो हैं वो उसी तरीके से पड़ी हैं, वो भी लेके जा रहे हैं, तो आपको क्या लगता है ये लोग दोबारा से क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में नहीं यूज़ होंगी? कैसे हम यकीन कर सकते हैं? ये तो फिलहाल हम भी जो है ना चक्कर के लिए आए थे, देखने आए हैं। आगे हमें भी नहीं पता, हम तो गुजरते गुजरते देख रहे हैं कि इधर क्या है ना, तो ये हमने भी एक गुजरते गुजरते देखा तो क्या लगा कि कुछ मिल जाता है? मिल तो जाता है, काफ़ी चीज़ें पड़ी हुई हैं इधर, पर देख रहे हैं हम भी, मिल गया तो ठीक है, नहीं मिला तो हम भी वापस चले जाएंगे। नाज़रीन, हमारे साथ इस जगह के ओनर मौजूद हैं जिन्होंने ये सारा ऑक्शन में बोली लगाकर ये जो सारा ऑक्शन जो है वो जीता है। उसके बाद यहाँ पर मोटरसाइकिल की ये जो एक नया तरीक़ेकार है वो सेल करने का इन्होंने मुतारफ़ करवाया है। इनसे चल के गपशप करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा मुझे ये बताएं, ये जो ऑक्शन के अंदर बोली लगाई है, सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएं कि इतनी ज़्यादा अमाउंट आपने पे की है और पुराने मोटरसाइकिल थे, तो क्या लगा कि ये सेल कर ले आएंगे? बोली में ऐसे होता है ना कि जज्बात में हम लोग आके एक दूसरे के ऊपर आस्ता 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 पहले ये 2 करोड़ रुपए से बोली शुरू हो गया और 8 करोड़ 29,40,000 तक पहुंचे। अच्छा, मतलब टोटल कितने मोटरसाइकिल थे? 5,635 मोटरसाइकिल। 5,635 मोटरसाइकिल। अभी तक क्या लगता है कितने मोटरसाइकिल सेल कर चुके हैं? अभी तक तो मेरे ख्याल से 10% मोटरसाइकिल निकल गया और 90% मोटरसाइकिल हमारा। अभी तो बड़ी मैंने देखा है कि पूरा कब्रिस्तान भरा पड़ा है यहाँ पर जो है ना, बड़ा मोटरसाइकिल है, तो लोग भी इसी तरीके से आ रहे हैं। काफ़ी लोग सिर्फ देख के चले जाते हैं, काफ़ी लोग खरीदते भी हैं। तो यहाँ पर कुछ मिसहेप्स भी हुए, कुछ लोग वैसे लेके जा रहे थे, तो मतलब इस तरह की एक्टिविटीज़ भी होती हैं, तो क्या कहना चाहेंगे? सर हमारा तो पूरा कोशिश है कि यहाँ से हमारे से कोई लोग नाराज़ ना हो के चली जाए। तो बाकी मैं तो किसी का जेब तो नहीं चेक करा सकता, कोई ऐसा लोग भी आ जाते जो फ्री लेके जाते। अच्छा, बस कोशिश तो कर रहे हैं कि यहाँ से हमारे से कोई खपा ना हो जाए। यहाँ पर अक्सर मैंने देखा है ना, बाइकिया राइडर्स आते हैं जो कि मतलब अपने घर का चूल्हा जलाने के लिए ना वो कोशिश करते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, तो उनको मोटरसाइकिल की मेरे ख्याल से ज़्यादा ज़रूरत होती है। उस तरह के लोग भी आपके पास आते हैं, तो उनको भी कुछ डिस्काउंट वगैरह देते हैं? ज़रूर, इतना ज़रूर। ऐसे लोग भी आ जाते हैं, उनके पास 200 रुपये, बोल रहे यार मेरे मोटरसाइकिल का टायर मैंने खरीदने, और हमारा कास्ट 500 रुपये होते हैं, तो उसको हमने खाली अभी तक नहीं छोड़ा हुआ है। यार ले जाओ मज़े कर। बस अल्लाह की ज़ात है जो है ना पूरा करने वाली, बादशाह है इंशाल्लाह, इसमें अल्लाह पाक हमें हलाल रिज़्क़ देंगे। अगर हम रेट अभी मुनासिब रेट लगाए 400 रुपये किलो, उसमें भी लोग हमारे से खुश नहीं हो, बोले यार और भी कम करो। अगर वो हम कम इसमें कुछ चीज़ें हमने देखी है ना, जैसे कार्बोरेटर है वो अलग से सेल हो रहा है, वो और जो दीगर चीज़ें हैं वो वज़न के हिसाब से, इंजन का मेरे ख्याल से रेट अलग है। सर इसमें ना, इसमें कुछ टैंकी भी है। अगर हम उसको 200 रुपये भी किसी को बोलते हैं वो नहीं लेके जाते। सीट है, अगर हम उसको बोलते हैं 100 रुपये किलो भी ले जाए ना, वो बोल रहे नहीं ये तो गंदे। तो ज़ाहिरी बात है जो काम की चीज़ें है उसके लिए हमने 400 रुपये मुकर्रर किया हुआ है। इंजन हम कोशिश कर रहे हैं कि यार उसको जो सही इंजन है सही रेट पे दे दे। जो हमारे से बच जाते हैं वो तो 300 रुपये में लोग नहीं लेके जाते, वो तो स्क्रैप। जाहिर सी बात है, हर बंदा कोशिश करता है कि मुझे नई चीज़ मिल जाए किसी तरीके से। लेकिन सर तो अगर कोशिश तो बार पूरा कर रहे हैं कि हमारा सामान भी सेल हो जाए और लोग भी हमारे से खुश हो जाए और हमारा कास्ट भी पूरा हो जाए। तो ये 8 करोड़ पूरा हो जाएगा सर इंशाल्लाह, उम्मीद तो है। यहाँ पर लेबर कितनी एक लगा चुके हैं, वो तो आप वो अमाउंट है जो आपने उनको पे की है। यहाँ पर जो आपने दिन में 50 से ज़्यादा मजदूर आपके पास काम, कितने मजदूर काम करते हैं? हमारे साथ तकरीबन 75 बंदे काम कर रहे हैं और मेरे ख्याल से 70 लाख रुपए इसके ऊपर खर्च आ जाएंगे।
जी नाज़रीन, आज की वीडियो में हमने आपको दिखाया कि यहाँ पर बड़ी तादाद में मोटरसाइकिल जो है वो दिन को खुलते हैं। यहाँ पर जो है कम से कम 5000 से ज़्यादा मोटरसाइकिल थे, जिनमें से 2000 मोटरसाइकिल जो है वो खुल चुके हैं और उसको सेल भी कर दिया है। जहाँ पर दिन में सैकड़ों अफराद जो है वो यहाँ पर आते हैं और मुख्तलिफ अपनी मर्ज़ी की चीज़ें यहाँ पर ढूंढ के यहाँ से लेकर जाते हैं। तमाम चीज़ें जो है आपने अपनी स्क्रीन पर मुलाहिज़ा की। अपने मेज़बान तौसीफ़ सवाती को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।